this कोलावेरी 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 डी टाटा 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 टाटा। सो कैसे सारे स्वागत है आपका मेरे सर यार के में नमस्ते सभी को। प्लीज मेक श्योर दैट यू शुड स्टे अवे फ्रॉम द पर्सन्स हैविंग कफ एंड कोल्ड। क्यों हर बार एक ही 5-6 नोटिफिकेशन, मतलब हर बार किसी को कॉल लगाने लगता हूँ तो पहले और करके वो पूरी इंस्ट्रक्शंस बार बार बताती है जो ऑलरेडी पता है। हमें पता है कि छींकते हुए बंदे से दूरी बनाए रखनी है, हमें पता है कि मास्क से ये चीज़ें नहीं रुकेंगी, हमें पता है कि हाथ धोने हैं, पता है हमें। बार बार ये एयरटेल वाले सारे बोल रहे हैं। एयरटेल वालों ने तो भाई अच्छा कमाने का साधन सरकार का काम कर रहे हैं और अच्छी कमाई कर रहे हैं। आई डोंट नो कि उनका खुद का इनिशिएटिव भी हो सकता है, मतलब सरकार से पैसे भी ले रहे होंगे। वैसे कस्टमर बहुत परेशान है आपका एयरटेल वालों, क्योंकि जब भी कॉल कर रहा हूँ, और मैं ऐसा नहीं है कि एक दिन में 1 या 2 कॉल्स करता हूँ, मेरी एटलीस्ट 20 से 25 कॉल्स होती है किसी न किसी को भी। तो भाई हर बार कुछ कंपनीज में जैसे वोडाफोन और जियो में कुछ कॉल्स में हो रहा है, पर मेरे एयरटेल वाले हर कॉल पर ओह कोरोना वायरस कैन बी स्प्रेड भाई, ये वो हाथ टच मत करो, हाथ साफ रखो, छींक वाले बंदे से दूर रहो। हाँ रहेंगे दूर। और उनको क्या लगता है कि जब वो ये नोटिफिकेशन दे रहे हैं बार बार, या तो हर बार बदले विद लेटेस्ट न्यूज़ कि बेंगलोर में पाए गए 4 नए केस, पुणे में पाए गए 2 केस, मीडिया नहीं कवर कर रही है रिकवरी वाले केस। जो पहला केस 3 केरला के बाद जो पहला केस आया था, जिसके बाद ग्रोथ हमारी कोरोना वायरस की इंडिया में ऐसे रही है, वो ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल पॉइंट पे पहुंच गया है कि शायद वो उसकी इम्यूनिटी इतनी अच्छी रिकवर कर गई है कि वो उसका एक बार कोरोना टेस्ट नेगेटिव आ चुका है, आगे दूसरी बार भी 1 या 2 दिन में आ जाएगा एंड ही विल बी सेफ। ऐसी क्यों एयरटेल क्यों अपने कस्टमरों के साथ ऐसा करते हो आप? अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट कर दें। दुख बढ़ने से बढ़ता है नहीं है, घटता है तो घटा दो। ठीक है जी, नमस्ते।